नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल हाईटेक रिपेयर में। अगर आपके पास भी इस प्रकार का प्लेनर मशीन है और यह बिल्कुल ही ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, जो कि आप लोग इस वीडियो में देखे होंगे, या यह बिल्कुल ही जाम है, वह किसी भी कंपनी के क्यों ना हो, तो आप लोग बहुत ही आसानीपूर्वक इसका बैरिंग को घर पे ही चेंज कर सकते हैं। इसके लिए हमारे इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग इसका पीछे का इस ढक्कन का दोनों स्क्रू को खोलेंगे एक एक करके, जो कि इस प्रकार से हम लोग दोनों स्क्रू को इसको खोल चुके हैं। अब हम लोग इसका दोनों तरफ का कार्बन को खोल लेंगे और कार्बन को बाहर निकाल लेंगे। जो इस प्रकार से हम लोग इसका दोनों तरफ का कार्बन को भी बाहर निकाल चुके हैं। अब हम लोग इस दोनों स्क्रू को खोलकर इस ढक्कन को भी बाहर निकाल देते हैं। जो इस प्रकार से इस ढक्कन को भी हम लोग खोल चुके हैं। अब हम लोग इसका आगे का इस बेल्ट को सबसे पहले उतार देंगे। हम लोग इस बेल्ट को बाहर निकाल चुके हैं। अब हम लोग इसका सभी स्क्रू को एक एक करके खोलेंगे जो यहाँ पे दिया हुआ है। चलिए तो हम लोग इसका एक एक करके खोल लेते हैं। जो इस प्रकार से हम लोग इसका सभी स्क्रू को खोल चुके हैं। अब हम लोग इस ढक्कन को बाहर निकालेंगे। ढक्कन को बाहर निकालने के लिए हम लोग इसके पीछे की तरफ इस बैरिंग पे और यहाँ पे इसको थ्रो करेंगे। बहुत ही आसानी से हम लोग का इस ढक्कन को बाहर निकाल चुके हैं। ये रहा हम लोग का आगे के पार्ट्स और ये रहा हम लोग का बॉडी। इसको हम लोग साइड में रख देते हैं और इस सभी बैरिंग को हम लोग एक एक करके चेक कर लेते हैं। जिससे कि आप देख पाएंगे कि इस रोटर का बैरिंग बिल्कुल ही ख़राब हो चुका है, बिल्कुल ही ज़्यादा इसमें प्ले है। हम लोग केवल इस रोटर का ही बैरिंग को चेंज करेंगे। तो चलिए सबसे पहले इसको खोल लेते हैं। खोलने के लिए हम लोग इसको कपड़ा से पकड़ लेंगे। जो इस प्रकार से कपड़ा से पकड़ने के बाद हम लोग इसमें नोज प्लायर को डालकर इसको उल्टा की तरफ रोटेट करेंगे। जो इस प्रकार से यह बहुत ही आसानीपूर्वक खुल चुका है। अब हम लोग इसको साइड में कर देते हैं और इस रोटर को बाहर निकाल देते हैं। जो हम लोग का रोटर हाथ में आ चुका है, जो कि आप लोग देख पाएंगे इसका बैरिंग बिल्कुल ही ख़राब हो चुका है। हम लोग इस बैरिंग को भी इससे बाहर निकाल लेते हैं कूलर के सहारे। जो इस प्रकार से हम लोग इस बैरिंग को बाहर निकाल चुके हैं। अब हम लोग न्यू बैरिंग को इंस्टॉल करेंगे। ये रहा हम लोग का न्यू बैरिंग, जो कि SH कंपनी का है, जिसका साइज़ है 6200। चलिए तो हम लोग इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। जो कि बहुत ही आसानीपूर्वक हम लोग इसका बैरिंग को इंस्टॉल कर चुके हैं। अब हम लोग इसको बॉडी में इंस्टॉल कर देते हैं। जो इस प्रकार से हम लोग बॉडी में लगा चुके हैं। अब हम लोग उसी प्रकार से कपड़ा से पकड़ कर इसका आगे का भी कस देते हैं। जो इस प्रकार से इसको हम लोग टाइट भी कर चुके हैं। बहुत ही सावधानीपूर्वक से इसको हम लोग इंस्टॉल कर चुके हैं। अगर आपका कोई भी बैरिंग क्यों ना ख़राब हो, इसी प्रकार से आप लोग बैरिंग को खोलकर और न्यू बैरिंग को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग इसका बॉडी में भी इसको इंस्टॉल करते हैं। इसको हम लोग इस प्रकार से इसको अंदर की तरफ डालेंगे। जो इस प्रकार से डालने के बाद हम लोग इसका पीछे का सभी बैरिंग को सेंटर पर कर लेंगे। जो बहुत ही आसानीपूर्वक हम लोग सेंटर पर कर चुके हैं। अब हम लोग इसको आगे से हल्का हल्का प्रेस कर देंगे, जो कि बहुत ही सावधानीपूर्वक इसको इंस्टॉल कर चुके हैं। आप लोग देख पाएंगे यह बिल्कुल ही फ्री है। अब हम लोग इसका सभी स्क्रू को एक एक करके टाइट कर देते हैं। जो इस प्रकार से सभी स्क्रू को टाइट करने के बाद हम लोग इसका दोनों तरफ का कार्बन को भी इंस्टॉल कर देते हैं। तो चलिए हम लोग एक एक करके कार्बन को इंस्टॉल कर देते हैं। जो कि इस प्रकार से हम लोग दोनों तरफ का कार्बन को भी इंस्टॉल कर चुके हैं। अब हम लोग इसका बेल्ट को भी इंस्टॉल कर देते हैं। जो इस प्रकार से हम लोग बेल्ट को भी इंस्टॉल कर चुके हैं। अब हम लोग इसको चालू करके चेक कर लेते हैं। जो कि आप लोग देख पा रहे होंगे हम लोग का मशीन बहुत ही स्मूथ तरीके से रन कर रहा है। अब हम लोग इसका ऊपर का भी ढक्कन को भी इंस्टॉल कर देते हैं। हम लोग बहुत ही सावधानीपूर्वक इसका सभी पार्ट्स को इंस्टॉल कर चुके हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। ऐसा ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।
ऑनलाइन स्टोर पर अभी खरीदें।